अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय छोटू व्लॉग। आज तो मैंने भई अपना पहले से ही काम कर लिया था। फिर बाजी ने कहा भई मछली निकाल दो क्योंकि आज शाम में मछली फ्राई करनी है। मैंने कहा ठीक है। फिर मैं आज गई अपनी बहन से मिलने क्योंकि वो गाँव से आई है और मेरे लिए मिठाई भी लाई है। और आज देखिए कितना अच्छा मौसम है ना। फिर जैसे ही बहन के घर पहुंची तो अब्बू बैठे हुए थे। अब्बू से मुलाकात की, देखिए माशाल्लाह प्यारे लग रहे हैं ना। बहन की बेटी को उठाया और माशाल्लाह ये बड़ी प्यारी है। फिर मैं दफ़ा हुई दर्जन की तरफ, उसके बाद दर्जन से काम करके मैं तेज़-तेज़ भागी घर को क्योंकि वो जाके मछली फ्राई करनी थी। अभी देखिए मछली को मसाला लगा, साथ-साथ मछली फ्राई कर रही हूँ और देखिए मछली तो तैयार हो गई है भई।